ज्यादा लोग क्यों नहीं दांत पीसने की बात करते। इसे ब्रुक्सिज्म कहते हैं और यह आपकी सोच से भी ज्यादा आम है। ब्रुक्सिज्म या दांत पीसना अक्सर किसी को पता नहीं चलता। बहुत से लोग इसे नींद में करते हैं, बिल्कुल अनजान। समय के साथ या चुपके चुपके नुकसान आपके दांतों को घिस सकता है। जबड़े में दर्द, बार बार सर दर्द और यहां तक कि टेम्पोरोमैंडिबुलर डिसऑर्डर या टीएमडी भी हो सकता है। अगर आप सुबह उठते ही अपने जबड़े में दर्द या लगातार सर दर्द महसूस करते हैं तो इसे नजरअंदाज न करें। हो सकता है कि यह आपके शरीर का कहने का तरीका हो, अरे अपने दांतों की जांच करो। डेंटिस्ट के पास जाने से आपको शुरुआती संकेतों को पहचानने और गंभीर नुकसान को रोकने में मदद मिल सकती है। तो अगली बार जब आपको जबड़े में दर्द हो या सर में दर्द हो तो याद रखें, यह सिर्फ एक बुरी नींद से ज्यादा हो सकता है। अपनी मुस्कान की रक्षा करें।